मनुष्यर जीवन आज प्रकृतिर चक्रव्यूह फसी सर्वदा आमको नानादी रोग और समस्या दे गति करने एथि आमको मुक्ति पाइबार अच्छी ताहले आमको प्रकृतिर नियम को मानिबा को पड़े। आम शरीर पंचभूत गढ़ाई ये पंचभूत आमको किछि शिखिबा को पड़िबो ता द्वारा आमे जो समस्या आज गति करूचे से सब समस्या निश्चित भाव में पार पाई परिबा। जेमितिक आम आकाशठू विशाल हृदयवान हवा शिखिपर आमर भावना को उच्च करवा शिखिपर आम पृथ्वीठू धैर्यवान हवा शिखिपर आम अग्निठू निजर अज्ञान रूपक अंधकार को दूर करवा शिखिपर आम वायुठू सर्वदा सबु परिस्थिति निजको समभावापन्न रखा शिखिपर चाहे से दुख हो कि सुखद परिस्थिति हो। आम पानीठू निजर कर्तव्य प्रति कर्तव्यनिष्ठ हवा शिखिपर जदि ये सब जिनस को आम आमर दैनंदिन जीवन में आरंभ करें तेज निश्चित भाव में आम आज जो समस्या रोग एवं परिस्थितिर सम्मुखीन होचे से निश्चित भाव में पार पाई परिबा।